गो गो गो। माटी चलो नीचे चलो। नो माटी नीचे चलो। नो नो आप इसको बैठने देंगे ही, दोनों करके टाइम खराब करते हैं, करने बैठने दीजिए ना। चलो माटी। आई एम सेइंग गो आउट। नो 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 चलो गो। नो गो गो फ्रॉम हियर। माटी चलो। नो ये जुगाली नहीं करनी है यहाँ पर। मैंने कहा जाने के लिए उतरो बिस्तर पर से। माटी नो माटी नीचे उतरो। क्या कह रहे हैं? चलो नीचे उतरो। चलो क्या हो रहा है ये? अंदर अंदर दर्द हो ये क्या हो रहा है? चलो नीचे उतरो। नो रहा चलो नीचे। है। माटी चलो नीचे। नो नीचे चलो। चलो नीचे चलो। नो नो क्या हो रहा है ये? चलो नीचे चलो। नो नीचे। माइटी नीचे चलो। नो चलो नीचे। चलो नीचे। चलो डोंट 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 टच। जब भी देखो भगाते रहते हैं। नीचे चलो। नीचे नीचे चलो नीचे। आई एम सेइंग चलो नीचे चलो। चलो माटी चलो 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 नीचे चलो। समझ में नहीं आ रहा है। नो नीचे नीचे चलो। चलो बेशर्म। पेट्रोल मेरा वही जो डेली का लगता था वही लग रहा था। उसमें थोड़ा सा कभी वाली मुझे उसका हिसाब किताब थोड़ा सा क्या होता था। महीना के बाद बंद कर हमारा तो 1 हफ्ते 10 दिन पहले मैंने बंद किया। सबसे बड़ा स्टैंडिंग रहने के बाद मेरे को तो जॉब और ये सब ये दूध पीना चाह रही है। पंखे नहीं थे वहाँ पे, बेसमेंट था, दोपहर में जाना पड़ता था। कैसे पता कि हाई लेवल क्या होता है? ये तो बहुत प्यारी है।
करते हैं यार, इसको एक बार